गाइस, अगर आपका आईफोन ऑन करने पे ब्लैक स्क्रीन शो करता है या फिर एप्पल लोगो के ऊपर स्टक हो जाता है या फिर बार बार रीस्टार्ट होता है, तो चलिए जानते हैं कि इस तरह के सिस्टम प्रॉब्लम को हम लोग कैसे फिक्स करेंगे, वो भी बगैर डेटा लॉस के। ओके गाइस, तो सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करना है और डाउनलोड करना है डॉक्टर फोन रिपेयर iOS सिस्टम रिकवरी। ये सॉफ्टवेयर विंडोज और मैक दोनों के लिए अवेलेबल है। नीचे काफी डिटेल्स में आपको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, तो आप उसे देख सकते हैं। मैंने इस सॉफ्टवेयर को ऑलरेडी डाउनलोड और इंस्टॉल किया हुआ है। ये है डॉक्टर फोन। डॉक्टर फोन में एंड्रॉइड और iOS रिकवरी से रिलेटेड आपको काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। खैर, हम लोग यूज करने वाले हैं रिपेयर ऑप्शन का, रिपेयर योर iOS सिस्टम। क्लिक कीजिए, एक नया विंडो जो है वो पॉपअप हो जाएगा। ये है डॉक्टर फोन रिपेयर। सिस्टम रिपेयर विल नॉट कॉज एनी डेटा लॉस। जी हाँ, सिस्टम रिपेयर जो है वो किसी भी तरह का डेटा लॉस नहीं करेगा। आपके पास दो ऑप्शन है, नॉर्मल मोड जिसमें आपका कोई भी डेटा लॉस नहीं होगा, और एडवांस मोड जिसमें आपके फोन का सारा डेटा जो है वो इरेज हो जाएगा। तो चलिए नॉर्मल मोड से चलते हैं। स्टार्ट। कुछ इंस्ट्रक्शन है, यूएसबी केबल पोर्ट वगैरह जो है वो प्रॉपर वर्क कर रहा है, वो आप चेक कर लीजिए। ओके, सबसे पहले यूएसबी की हेल्प से अपने मोबाइल को अपने पीसी से या फिर मैक से कनेक्ट कीजिए। यहां पे डिवाइस के अकॉर्डिंग जो है कुछ इंस्ट्रक्शन है कि कैसे DFQ मोड में जाना है। डिवाइस को कनेक्ट करने के बाद सिंपल स्टार्ट कीजिए। स्टेप 2 में होम बटन एंड पावर बटन को एक साथ प्रेस करना है। इंस्ट्रक्शन मिलने पे आपको पावर बटन को रिलीज कर देना है और होम बटन को दबाए रखना है। जैसे आप DFQ मोड में चले जाएंगे, ऑटोमेटिकली यहां पे जो है नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहां से आपको जो है फर्मवेयर डाउनलोड करना है, तो आप यहां पे डिवाइस की इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। सिंपल आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर यहां से डाउनलोड करने में आपको कोई परेशानी आ रही है, डाउनलोड फेल हो जा रहा है, तो आप सिंपल यहां से URL कॉपी कर सकते हैं और मैनुअली डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है तो यहां से आप जो है उस फाइल को सिलेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं यहां पे नॉर्मल डाउनलोडिंग ऑप्शन यूज कर लेता हूं। डाउनलोड इन प्रोसेस। अब यहां पे काफी टाइम लग सकता है, तो बस आपको थोड़ा इंतजार करना है। 2 GB से ऊपर की फाइल है और आपके इंटरनेट स्पीड के ऊपर भी डिपेंड करता है कि कितना टाइम लगेगा। मैं यहां पे वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूं। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद वेरीफाइंग फर्मवेयर पैकेज, द फर्मवेयर मैच सक्सेसफुल एंड फाइनली फिक्स नाउ रिपेयर iOS टू नॉर्मल। यहां भी आपको जो है 5 से 10 मिनट टाइम लग सकता है, तो आपको थोड़ा सा इंतजार करना है। एंड फाइनली रिपेयर हमारा कंप्लीट हो गया। आपका फोन भी नॉर्मली यहां पे रीस्टार्ट हो जाएगा, वर्क करने लगेगा। डन। दोस्तों, अब अगर नॉर्मल प्रोसेस से आपका सिस्टम रिकवर नहीं होता है तो आप जो है एडवांस मोड में जा सकते हैं या फिर डॉक्टर फोन के सपोर्ट टीम से भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहां पे आपको बता दूं कि ये सॉफ्टवेयर कंप्लीटली फ्री नहीं है, लेकिन ये आपको डेटा लॉस से बचा सकता है। पेमेंट के लिए हमेशा जो है आप पेपैल का यूज करें, ताकि अगर ये सिस्टम वर्क नहीं करता है आपके लिए तो आप जो है पेमेंट के लिए रिफंड क्लेम कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो हम आपके साथ हैं, तो आप भी हमारे साथ जुड़ जाइए। सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब किया हुआ है तो नोटिफिकेशन जरूर इनेबल कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो भी। अल्लाह हाफिज, जय हिंद।